सो व्हाट्सअप गाइस, आशा करता हूँ सब मज़े में होंगे एंड गेम खेल रहे होंगे। तो गाइस यहाँ पे मुझे एक प्रॉब्लम फेस करना पड़ा था, तो उसी के रिगार्डिंग मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोगों के साथ भी ये होता है तो आप लोग इजी इसको हैंडल कर सकते हो। प्रॉब्लम ये हो रहा था कि ये जो एस आप देख रहे हो अभी चल रहा है, ठीक है। ये एस मेरा और बहुत ज़्यादा पुराना है, 450 वाट का। तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये होता था कि जब मैं इसको चला रहा था तो एक अजीब सा साउंड आ रहा था इसके फैन से, मतलब क्रैकिंग साउंड, ठीक है। मतलब जो वाइब्रेशन का साउंड होता है ना फैन जब तेज़ घूमता है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या होता है कि फ़ैन का मोटर जब बहुत ज़्यादा पुराना हो जाता है ना, तो इसमें इसका एक अलग सा वाइब्रेशन क्रिएट होता है, जो कि यहाँ पे डायरेक्टली ये जो मेटल है, इसका जो मेटल वॉल है इसके साथ मतलब कांटेक्ट में आके ये एक अजीब सा क्रैकिंग साउंड प्रोवाइड करता है। तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, तो उसी के रिगार्डिंग मैं कुछ बोलने वाला हूँ इस वीडियो में। तो सबसे पहले जो चीज़ आपको करना है, देखिए, अगर आप इसको लगा के अपने पीसी के साथ यूज़ करेंगे तो इसमें थोड़ा रिस्क है, ठीक है। आपका सीपीयू के साथ कुछ हो सकता है, ठीक है, शॉर्ट वगैरह। तो इसलिए मैं इस एसएमपीएस को पहले आपको लोगों को जो कहना है कि एक्सटर्नली इसको ऑन करना है। तो एक्सटर्नली ऑन करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन वायर एंड ग्रीन वायर के ठीक बाई तरफ एक ब्लैक वायर है। इन दोनों को शॉर्ट करना पड़ेगा। जब तक आप इसको शॉर्ट करके रखोगे कुछ इस तरीके से, तब तक ये एसएमपीएस चलता रहेगा। मैं इसको एक बार निकाल देता हूँ तो ये ऑफ हो गया। तो फिर से मैं इसको ऑन कर देता हूँ, इस दोनों को शॉर्ट करके। यहाँ पे ग्रीन वायर देख सकते हैं, ये वाला है एंड ये वाला, मैं इसको शॉर्ट कर देता हूँ। ये दोनों है, तो इसको शॉर्ट करते ही आपका एसएमपीएस जो है चालू हो जाएगा, ठीक है, एक्सटर्नली, जब तक आप इसको कनेक्ट करके रखोगे। एंड देन आपको वही करना है, मतलब इसके अंदर जितने भी डस्ट वगैरह है उसको पूरी तरीके से हटा देना है, ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। देख लो, एक छोटा सा ब्रश लीजिए, मेरा बड़ा वाला ब्रश है तो ये ठीक नहीं है एक्चुअली, बट आई थिंक कि इससे काम बन जाता है बहुत सारा, ठीक है। तो यहाँ से सबसे पहले आप लोगों को डस्ट क्लियर करने दें, उसके बाद भी ये वाइब्रेशन रहता है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे जो स्क्रूज है ना, जो फैन के आगे लग रहा है, जो फैन को इस मेटल प्लेट से कनेक्ट करके रखता है, उस स्क्रू एंड ये जो प्लास्टिक है उनके बीच में अगर आप कुछ सॉफ्ट वगैरह लगा देंगे, लाइक रबर वॉशर हो गया या फिर कुछ भी हो गया, लाइक मैं यहाँ पे वो प्लम्बर वाला टेप यूज़ कर रहा हूँ। ये टेप अक्सर आपको हार्डवेयर की दुकान पे मिल जाएगा, ठीक है। इसको पाइप जब आपका घर में पानी का जो नल है उसको जब लगाया जाता है तो उसके जंक्शन में इसको इंस्टॉल किया जाता है कि बहुत ज़्यादा पतला फिल्म होता है। तो इस फिल्म को आपको जो करना है कि आपका हर एक जो स्क्रू है, स्क्रू के आगे लगाने का, तो ये एक वॉशर की तरह काम करेगा, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। तो इसको आप यहाँ पे इसको लगा के स्क्रू को लगा दोगे तो ये जो प्लास्टिक है यानी ये जो मेटल है उनके बीच में एक सॉफ्ट लेयर आ जाएगा, जिसकी मदद से जो है वाइब्रेशन उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा, उतना ज़्यादा साउंड नहीं करेगा। बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग साउंड होता है, मुझे पता है, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। अभी भी हो रहा है, ये देखो, जब मैं इसको कॉन्टैक्ट में ला रहा हूँ ना, ये देखो, ये साउंड आ रहा है। ये पुराने मोटर के साथ होता ही है, ठीक है, क्योंकि इसका मोटर थोड़ा ऊपर उठ के आ जाता है, ठीक है, तो प्रॉब्लम तो होता ही है। सॉरी। तो अभी मैं बाकी को लगाने वाला हूँ। अभी सिर्फ एक ही बाकी है, उसको लगा देते हैं फटाफट। अभी दो बाकी है, सॉरी मैंने एक बोल दिया। एंड गाइस, ये वीडियो बनाने के पीछे एक ही मकसद है कि बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता है, समझते हैं कि बोर्ड का प्रॉब्लम है, लेकिन हर टाइम ये बोर्ड का प्रॉब्लम नहीं होता। ऑफकोर्स अगर आपका बोर्ड का प्रॉब्लम होता है तो आपको दुकान में ले ही जाना पड़ेगा, लेकिन एक बार आप इस चीज़ को चेक कर सकते हो, क्योंकि फ़ैन का क्रैकिंग साउंड सुन के ही समझ आता है कि ये फ़ैन से ही आ रहा है, ठीक है। तो ये भी एक रीज़न है ये वीडियो बनाने का, ओके, ठीक है। तो यही से भी होता है, तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना वीडियो बनाया जाए। एंड ये वाला नेक्स्ट है, देख सकते हो, ठीक है, ये वाला है नेक्स्ट। इसको मैंने अच्छी तरीके से लेयर बना लिया इसके ऊपर। और मैं इसको ऑन करके ये सब फिक्स कर रहा हूँ, आप लोग चाहे तो ऑफ करके भी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये जो 220 वोल्ट है ना, मैं आपको बता देता हूँ, ये वाला 220 वोल्ट है, ठीक है, यहाँ से एक्सटर्नल करंट आ रहा है, तो ये आपके लिए मतलब डेंजरस हो सकता है, मतलब कॉशन है यहाँ पे, ठीक है। तो उसको अवॉइड करना है आपको सिंगली। तो अब आई थिंक कि पूरा साउंड चला गया है यहाँ पे एकदम स्मूथली। फिर भी थोड़ा थोड़ा साउंड है, मुझे नहीं पता किसका है, लेकिन साउंड है एक्चुअली। ये होता है, ठीक है, ये देख सकते हैं, ये पुराने मोटर के साथ होता है, ये ऊपर नीचे हो रहा है, यही प्रॉब्लम होता है।
ठीक है, अभी मैं इसको लगाने वाला हूँ ऊपर से। तो पूरा एकदम डस्ट वगैरह जो है उसको साफ कर लेना आपको, ठीक है। तो क्या हो गया? तो अभी फटाफट लगाने वाले इसको। एंड द लास्ट बट नॉट द लीस्ट, चारों स्क्रूज आपको लगाने हैं। बहुत सारे लोग ये करते हैं कि स्क्रूज लगाते नहीं, डायगोनली लगा के छोड़ देते हैं, लेकिन चार लगाने से साफ सफाई भी ज़्यादा होता है एंड वाइब्रेशन भी काफ़ी हद तक मेंटेन हो पाता है, ठीक है। इसीलिए चार स्क्रू दी जाती है, अदरवाइज़ आपको डायगोनली दिया जाता है अगर ऐसा होता तो। बहुत सारे लोग ये करते हैं काम को कम करने के लिए, जो हेल्प तो करता है लेकिन वाइब्रेशन को उतना अच्छे से हैंडल नहीं कर पाता। और थोड़ा सा अनस्टेबल हो गया तो आपका फ़ैन डैमेज हो सकता है। तो चारों स्क्रूज कुछ भी लगा रहे हो आप, IO AIO लगा रहे हो या फिर कोई भी सामान लगा रहे हो जो कि मूविंग पार्ट है उसमें, लाइक फ़ैन वगैरह, तो आपको पूरा लगाना चाहिए। अरे लग जा भाई, पुराना हो गया है पता है, लेकिन काम तो करता है अच्छी तरीके से। तो तैयार है हमारा हर्ट, अपना CPU का हर्ट। तो अभी ये ऑपरेशन कंप्लीट है, तो इसको फिर से लगा देते हैं एंड फिर स्टिच विच वगैरह कर देंगे। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल को, क्योंकि मैं ऐसे ही पीस रिलेटेड कंटेंट लाता रहता हूँ अपने चैनल पे। तो आप लोग एक बार मेरे चैनल को देख सकते हो, ठीक है। अगर आपको चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ इस बंदे को हेल्प जरूर करना। तो थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग एंड या हैप्पी गेमिंग गाइस।